ट्रैक्टर हादसा पार्ट 1 नंबर 3 पर है। ये बंदा स्टंट करते समय ट्रैक्टर पलट जाता है। शुक्र है कि ड्राइवर सुरक्षित है। नंबर 2 पर है रवि भाई। टोचन करते समय टोचन टूट जाता है, जिससे रवि भाई के सिर पर चोट लग जाती है। अब नंबर 1 को जानने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नंबर 1 पर है एक दर्दनाक हादसा। आखिरी स्टंटमैन की मौत हो जाती है। हमारे लीजेंड निशु भाई हमें हमेशा के लिए छोड़कर चले जाते हैं।